Taliban. Oh. एक लीडर ही सब पे भारी हो गया मेरा। अच्छा, आसफ अली जरदारी सर, एक जरदारी सब पे भारी। अच्छा, नहीं हैगा मेरा ग्रेट लीडर हल्फे दारी तुम्हारे बिरा ने सिर ते खलो के कराई भला क्यों? क्यों अंग्रेज ये सी ना। अच्छा, इंग्लिश तो भाई सर तुम पता मेरे तो नलायक कौन हो सकता? बिल्कुल। हाँ जी, मैं खलो के कराइए। अच्छा, उस तो बाद मेरे जरदारी साहब ने इशारा किया है। अच्छा, प्रेसिडेंट सी कट्ठे गए हैं, फिर मैं नाल ही करके सिक्योरिटी करके लेके गया। मैंने कहंदा ने 2 मिनट खलो, मैं इधर अंदरों होके आया। ठीक है, अंदर गए ने ते अंदरों कुंडी ला ली ने। मैं कह ये की होया, मैनू बाहर खलार के अंदरों कुंडी ला ली ने। हां, 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट बाहर ही नहीं आ रहा। फिर मैं ही करके शीशे च वेखिया, हां, सिंधी टोपी पाई ने, हां, ऐ करके लकड़ी दी 2 चीजां चुकियां ने, हां, ते नाल झूमर पा रहे ने, नाले गा रहे ने सम्मी मेरी। बाहर आए ने मैं सर मैं लगता थक गए हो। कहंदे ने नहीं झूमर थक गई सी। अच्छा, कहंदे ने स्टेप भी मुक गए ने। मैं सर हैप्पी है, वैसे बड़ी गल हैगी। कहंदे ने पुत्र हैप्पी क्यों ना होवा दूसरी बारी। yes. मैं क्या सर बर्रे आजम अमरीका दे विच एक रिकॉर्ड हैगा। क्लिंटन साहब ने 2 बारी, उस बाद ओबामा साहब 2 बारी, ते मैं क्या बर्रे आजम एशिया दे विच जरदारी 2 बारी। मैं क्या सर हिस्ट्री क्रिएट हो गई है, वैसे बड़ी गल है। बिल्कुल। ते मैं क्या सर जी हुण अगला लाया अमल की है? की है? कहंदे ने अगला लाया अमल अगे सोचांगे। ਇਹ 5 ਸਾਲ ਤੇ ਪੱਕੇ ਨੇ ਨਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਬੜੀ ਗੱਲ ਏ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰ 110% ਗੱਲ ਸਹੀ ਕੀਤੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ 100% ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਉਹ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਸਫ ਅਲੀ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ 110। ਯਾਰ ਉਹ ਮੁਸਕੁਰਾਏ ਨੇ ਨਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਐਸੀ ਮੁਸਕੁਰਾਹਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੈਟ੍ਰਿਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੈਟ੍ਰਿਕ ਦੀ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਸਰ? ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਹੈਟ੍ਰਿਕ ਦੀ ਲਾਲਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਉਹ ਇੱਧਰ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਨਾ ਉਹ ਉੱਧਰ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਜੀ ਕਿਆ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਡਿਨਰ, ਲਾਈਟ ਜਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਭਿੰਡੀ ਗੋਸ਼ਤ। ਫਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਓ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਲਿਆ ਕੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਖੁਰਮ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਵਿਰਕ ਸਾਹਿਬ, ਯੈਸ, ਸ਼ੇਖੂਪੁਰੇ, ਯੈਸ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਲੜੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਐਮਪੀ ਦਾ ਨਾਲ ਕੌਣ ਸੀ? ਕੌਣ ਸੀ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ? ਸਰ ਪਹਿਲੀ ਡਿਊਟੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ, ਐਮਪੀ 8 ਵਜੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਐਮ ਐਨ ਏ ਲੜੇ ਨੇ ਕੌਣ ਨਾਲ ਸੀ? ਕੌਣ? ਕੱਲੇ ਹੀ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਧਰ ਸਾਂ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮੇਰੇ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਸਨ ਨਾਲ ਰਹਿਣ ਦੇ, ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸ ਫਲ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਨਾ ਕਰੇ ਸਰ, ਅਸੀਂ ਵਕਾਲਤ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕੀਤੀ ਆ ਯਾਰ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ ਹੋਰੀ ਪਾਸ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਰਾ 2 ਵਾਰੀ ਫੇਲ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਸਰ, ਇਹ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਧਰ ਜਾਈਏ। ਅਨੀਕਾ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਡਰਾਮਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਫ਼ਰਤ ਔਰ ਨਮਕ ਹਰਾਮ ਦੋਵੇਂ ਡਰਾਮੇ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਵੇਖੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਐਸੀ ਡਰੈਸਿੰਗ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਮ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਏਡੇ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਮੇਰੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਲੱਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਸੱਚ ਮੋਬਾਈਲ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗਾ? ਸੋਰੀ ਸੋਰੀ, ਉਹ ਮੈਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਨਾਲ ਫਰੈਸ਼ ਫੋਟੋ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਇੱਥੇ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਦਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਖੁਸ਼ ਸਨ ਨਾ? ਸਰਦਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਖੁਸ਼ ਤੇ ਹੋਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਉਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਾਂਸ ਬਹੁਤ ਕਰਨਾ ਸੀ ਭਾਵੇਂ। ਸਰ ਜੀ ਹਲੇ ਤੇ ਬਿਲਾਵਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਕਲੀ ਪਾਉਣੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਅਸਲੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣ ਤੇ ਆਏ? ਮੈਮ ਕਹਿੰਦਾ ਯੂ ਹੈਵ ਏ ਵਨ ਸੈਲਫਿਸ਼ ਪੁਲਿਸ ਸੈਲਫੀ, ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ। ਮੈਂ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ ਕਰਨਾ ਨਰਗੋਲੀ ਸਾਹਿਬ, ਉੱਤਰ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਬੜਾ ਜ਼ਹੀਨ ਅਫਸਰ ਹੈ ਵਾਸੇ ਭਾਈ। ਓਏ, ਐਸਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਡਾਕੂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਫੜਦਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫੜ ਸਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਈਡ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਕਪਸ਼ਪ ਜੀ, ਮੈਡਮ ਪਲੀਜ਼। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਮਾਈ ਸੈਲਫ ਅਸਮਾ ਅਰਸ਼ਦ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਮੈਮ ਅਨੀਕਾ ਸੇ ਹੈ। ਸੀਨੀਅਰ ਆਰਟਿਸਟ ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਮੋਸਟ ਫੇਵਰੇਟ ਆਰਟਿਸਟ ਕੌਣ ਹੈ, ਜਿਸਕੀ ਐਕਟਿੰਗ ਆਪਕੋ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਹੈ?
सानिया सईद साहिबा मेरी सबसे फेवरेट है फीमेल्स में से। अगर आपको सानिया सईद साहिबा पसंद है जी जी जी, और उनके अलावा कोई और? नुमान एजाज साहब। नुमान एजाज साहब, अपॉर्चुनिटी मिली अभी तक आपको काम करने की इनके साथ? नहीं अभी तक नहीं। इनके साथ नहीं मिली आपको? ठीक है सर। वैसे अब तो आपके पास भी काफी टाइम है, शेखोपुरा से इस्लामाबाद काफी दूर है, तो कोई रास्ते में कोई देखते हैं कभी, कोई ड्रामा फिल्म वगैरह लगा लेते हो? अभी तक तो नहीं। क्यों? कॉल्स से ही जान नहीं छोड़ती यार इतनी देर। आप वृक्ष साहब मतलब बंदा कोई फोन बंद भी कर देता है। हाँ ये बात ठीक है, मैं ज्यादा शौक से वैसे पहले प्रोग्राम सुना करता था, देखा करता था, आफ्ताब इकबाल साहब का वो था। ठीक है। क्योंकि कॉलेज से उनके कॉलम पढ़ने, फिर वो उनका इश्तियाक था प्रोग्राम देखने का, आपका फिर प्रोग्राम देखा बाद में, या ज्यादा मैं सुनता हूँ वहाँ पे जाकिर नाइक को। जाकिर नाइक साहब को आप सुनते थे? हाँ। और वो अब अपने मुल्क से बाहर हैं। आफ्ताब इकबाल साहब को आप सुनते थे? वो भी अब मुल्क से बाहर हैं। हम तो सीना मियां साहब ने भी सुनना शुरू कर जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमना है। मेरा सवाल अनीका मैम से है। हर किसी का अपनी लाइफ में कोई गोल या एम होता है, तो आपका लाइफ में क्या एम है? ये अच्छा सवाल है। आज बेटा मिल गया उनको। वो ये वाले गोल की बात नहीं कर रही है जी अनीका, तो क्या एम या गोल है? काफी जनरल सी बात है, लेकिन अगर इस चीज के बारे में सोचा जाए, मैं चाहती हूँ कि लोग मुझे देखकर, मेरी जिंदगी को देखकर ये कह सकें कि उनके लिए एक रास्ता है। चाहे मैं एक्टिंग में आऊँ, चाहे मैं अगर इन द फ्यूचर कुछ और करना चाहूँ, तो मैं चाहती हूँ जिस जर्नी से मैं गुजरी हूँ, जो कि आसान जर्नी नहीं थी, मैं चाहती हूँ कि हर लड़की जो मुझे देखती है वो कह सके कि अगर ये कर सकती है तो मैं भी कर सकती हूँ, और मैं रास्ता दिखाना चाहती हूँ। दैट्स माय गोल। जी जी सर, प्लीज। जी मेरा नाम नबील सरवर है और ये मेरी वाइफ है इंडिया से, और हम ईस्ट अफ्रीका युगांडा से। इंडिया से? जी। और हम सर वोट कास्ट करने आए वहाँ से। वोट कास्ट जी। मैडम आप अभी आई हैं, ये आपको साथ ही लेकर आए वोट के लिए? इनके साथ ही आए थे, इससे पहले पाकिस्तान में नहीं आई हूं, पहली बार आई हूं। और वोट कहां कास्ट किया आपने? फैसलाबाद, मोहम्मदाबाद। फैसलाबाद से आपने किया, ठीक है। और अब आपने कर दिया हुआ काम शाम, तो अब क्या प्रोग्राम है उनको? पोलिंग स्टेशन के अलावा भी कुछ दिखाना है या नहीं? जी दिखाया है। उनको क्या क्या दिखाया आपने? सर लाहौर दिखाया है। लाहौर दिखाया? आपको पसंद आया? हाँ जी बहुत पसंद आया। और आप इंडिया में कहाँ से ताल्लुक रखती हैं? मैं लखनऊ से हूँ, यूपी, उत्तर प्रदेश। लखनऊ से हैं, जबरदस्त, ठीक है। तो जी सर बताइए क्या चाहते हैं पूछना? सर मैं पूछना चाह रहा हूँ कि खान साहब ने सिखाया था कि अगर कोई भी पीटीआई का जीता हुआ कैंडिडेट गलत काम करे तो आप उसको सपोर्ट मत करें, ठीक है। तो इसलिए आवाम को क्या करना चाहिए? लाइन को एलैबोरेट कर दीजिए ना कि पार्टी स्विचिंग की बात कर रहे हैं आप, किस तरह कह रहे हैं? दो बातें मैं समझ गया क्वेश्चन, मैं भी आपको बताता हूँ। दो बातें यहाँ पे हैं जो मैं समझाऊँ। एक तो ये कि आप अपने नुमाइंदे को लोकल लेवल के ऊपर उसके किरदार और करेक्टर को देखना चाह रहे हैं कि उसका करेक्टर किस तरह का है। मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर उम्मीदवार है, उसके ऊपर अगर कोई धब्बा है, कोई स्टिग्मा है, तो क्या हम उसको सपोर्ट करें या ना करें? और अगर वो जीत गया उसके बाद वो कोई गलत काम करे तो हम क्या करें? यही ना आपकी बात? हाँ बहुत अच्छा। इस पे खान साहब का इंस्टांस जो है ना वो बड़ा क्लियर है। यहाँ पे लॉ मिनिस्टर था मैं, तो हमारी मीटिंग थी खान साहब के साथ, तो उन्होंने अपना पर्सनल नंबर शेयर किया हम सब के साथ, और उन्होंने हमें कहा कि अगर किसी के बारे में कोई बात भी आती है तो उसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस, बिल्कुल इसके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। जब तक मेरे इलम में नहीं तब तक ही आप बच सकते हैं, जो ही मेरे नॉलेज में आएगी आप में से कोई नहीं रहेगा। और अपना पर्सनल नंबर शेयर किया खान साहब ने कि मुझे आपने बताना है एक दूसरे के बारे में, तो आप उनको अच्छी तरह जानते हैं, आपको पता ही है अपने लीडर के बारे में, तो अगर कोई करेगा तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर वो नेक्स्ट टाइम आएगा। इसकी बाजी में बहुत ज़्यादा मिसालें हैं, बड़े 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 नाम भी हैं इसमें। ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन में ये जो आपने बात की है बदरजे उत्तम पाई जाती है। उनके हौसले को दात है, उनकी हिम्मत को दात है, उसे आपने ज़रूर पूछना है एक तरीके से, तो यकीनन फिर वो आपकी सपोर्ट खो देगा। बहुत खुशी हुई आप दोनों को, बहुत मुबारक, और माशाल्लाह हमारे वोटर में इजाफा हुआ है। इनकी आईडी बनवा ली आपने अभी कि नहीं? अच्छा चलो तुसी ना ले वोट ही फाड़ लो यार। पुरम साहब थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो। आपका अनीका बहुत-बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग ऑन द शो, एंड बेस्ट ऑफ लक टू बोथ ऑफ यू, एंड बेस्ट ऑफ लक टू ऑल ऑफ यू। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।